अस्सलाम वालेकुम। सो गाइस कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सो गाइस आज हम एक फ़नी गेम खेलने वाले हैं, उसमें बहुत ही मज़ा आने वाला है। हम खेलने जा रहे हैं 1.5 लाख चैलेंज, मतलब हम आवाज़ें निकालेंगे एक एक बंदा करके, और जो हंस गया वो आउट हो गया, साइड हो जाएगा। बहुत मज़ा आएगा। और हम इस गेम में ट्विस्ट रखेंगे कि ना हम 2 राउंड करेंगे, और 2 राउंडों में जो एंड तक बच जाएगा ना, जो आउट नहीं होगा, मतलब जो हंसेगा नहीं, और 2 राउंड में जो बचेगा उन दोनों का फाइनल राउंड होगा, और जो जीतेगा उसमें उसको मिलेंगे 500 रुपये। शुरू करते हैं अपने चैलेंज को। राउंड 1 को शुरू करते हैं। Round 1. चार, जबरदस्त, थैंक यू। पहले राउंड में जीता है अयान। चलो बस अब राउंड 2 शुरू करते हैं। पहला राउंड जीता था अयान भाई, अब दूसरा राउंड को शुरू करते हैं। Round 2. ज़्यादा पहले मैं आवाज़ निकालूंगा। सांझ करो। क्या हो गया तेरे को? हंस गया, जीत गया। मैं दूसरा राउंड जीत चुका हूँ, और यान भाई पहला राउंड जीते थे। Final round. मैंने कहा 500 रुपये मिलेंगे, और 500 रुपये मैं लेके जाऊंगा इंशाल्लाह। क्या बोला तूने? तो यार अयान भाई आज 500 रुपये नहीं ले रहे, वो बोल रहे हैं मैं नहीं लूँगा, वो बोल रहे 500 रुपये मैं नहीं लूँगा। कैसा लगा मेरा मजाक? चलो भाई गाइस, अब अयान भाई को अयान भाई का जीतने का इनाम देते हैं उसको इनाम आपके लिए। खूबसूरत 10 रुपये नहीं 50 रुपये आपका इनाम। 10 रुपये लूँगा पूरे नगद की तरह भी। ये 500 रुपये ही है। नहीं 500 रुपये। जीरो और लगा देते हैं पेंसिल से, एक और जीरो लगा। चल भाई जल्दी का पूरे 5 रुपए कितने होते हैं? जीरो। चलो अबे रुक तो जा, अबे रुक तो जा। इतनी खुशी ये 200 रुपये रखा था, मैंने कहा था 500 इसका। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, पसंद आनी भी चाहिए। 500 रुपये आए आपको गाइस। अभी वो इसी जगह पे हम इस वीडियो को एंड करते हैं। आपको एक इम्पोर्टेंट बात बताएं, अल्लाह हाफिज। चलो।